हाय, दिस इज डॉक्टर जीन एंड वेलकम टू यूट्यूब चैनल जीन फार्मेसी। आज हम डिस्कस करेंगे प्रोडक्टिव कफ विद पोस्ट नेजल ड्रिप। इसकी हम चीफ कंप्लाइंट पढ़ेंगे कि जब हॉस्पिटल में एक पेशेंट आ जाती है तो उसकी चीफ कंप्लाइंट क्या होती है। दूसरी बात ये है कि इसकी हम स्पेसिफिक ट्रीटमेंट और इसको हम रैशनल थेरापी भी कहते हैं या रैशनल ट्रीटमेंट कहते हैं, तो वो हम डिस्कस करेंगे आज। तो जब भी एक पेशेंट ओपीडी में आ जाता है तो उसको जब प्रोडक्टिव कफ विद पोस्ट नेजल ड्रिप होती है तो उसको ये सिम्टम्स, अगर आपको पीएनडी, उसकी मोस्टली सिम्टम्स ये है कि वो अगर आपको कहता है कि व्हेन एक्सेसिव म्यूकस इज प्रोड्यूस बाय द नेजल म्यूकोसा में जब उसकी प्रोडक्शन या एक्सेसिव म्यूकस प्रोडक्शन हो जाती है, द एक्सेस म्यूकस अकोमुलेट इन द बेक ऑफ द नोज, जो कि उसके नोज के बेक एरिया पे जो एक्सेसिव म्यूकस जो है वो अकोमुलेट हो जाती है एंड इवेंचुअली इन द थ्रोट वंस इन द ड्रिप डाउन बैक टू द थ्रोट। और कभी कभार ये स्पूटम या इसको हम जो म्यूकस होते हैं जो कि नाक में बनते हैं तो उस नोज के पीछे चले जाते हैं, कभी कभार ये नीचे आपके थ्रोट एरिया में भी आते हैं। तो जब भी ये सिम्टम्स अगर वो आपको कहे कि जी मुझे ये है और इसके साथ साथ प्रोडक्टिव कफ भी है, तो जब भी उसको प्रोडक्टिव कफ होगी और वो कहता है कि मुझे ये नेजल पोस्ट नेजल ड्रिप होती है कि उसकी नाक के बेक एरिया पे जो म्यूकस सिक्रेशन हो जाती है वो नीचे आपके गले में आ जाती है, तो जब भी ये सिम्टम्स आपको वो शो करे तो इट्स मीन कि उस पेशेंट्स को प्रोडक्टिव कफ विद पीएनडी, अकेला भी पीएनडी हो सकती है लेकिन पीएनडी के ज़्यादा चांसेस ये है कि जब उसके प्रोडक्टिव कफ उसके साथ साथ होती है, तो उसकी वजह से हम जो है आज डिस्कस करते हैं दोनों एक साथ। तो जब भी ये सिम्टम्स अराइज हो जाते हैं तो आप एक रेशनल थेरापी पे जाते हैं। सबसे पहले अगर हो सके तो उसको आप एक एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करें, क्लेरिसिट, क्लेरिटिकरिथमो 250 मिलीग्राम और 500 मिलीग्राम, डिपेंड अपॉन इन एज एंड सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शंस, जो कि क्लेरिथ्रोमाइसिन है। सबसे पहले आप क्लेरिथ्रोमाइसिन के फार्मूला को प्रिस्क्राइब करेंगे जो कि 1:1 या आप टीडीएस या बीडी आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप ये नहीं प्रिस्क्राइब करते तो आप सिप्स्पैन या सिफिकेट या सिफिम 400 मिलीग्राम ओडी आप प्रिस्क्राइब करें दिन में एक दफ़ा, जिसके फार्मूला है सिफिक्साइम। मोस्टली आजकल जो जेनेरिक पे काम हो रहा है तो मोस्टली पीपल्स एंड मोस्टली डॉक्टर्स आर प्रिस्क्राइब जेनेरिक फार्मूला एंड दिस वर्क इन मोस्टली एज अ प्रोफेशनल फार्मासिस्ट को चाहिए कि वो एक अच्छी कंपनी की दवाई इस पेशेंट्स को दें क्योंकि वो इजीली ठीक हो जाए। कोई प्रमोशंस जो कि एंड लोकल आइटम्स उसको प्रिस्क्राइब या उसको डिस्पेंस ना करे, तो हमारी मशवरा भी उन लोगों को ये है कि ये चीज़ें आप ज़रूर करें उसको प्रॉपरली। अगर हम जेनेरिक पे जाते हैं, जेनेरिक फार्मूला आपको प्रिस्क्राइब करते हैं, तो यू शुड गो टूवर्ड द स्पेसिफिक एंड गुड ट्रीटमेंट एज वेल, जिसकी एफिकेसी भी अच्छी हो और उसकी इकोनॉमिकल भी अच्छी हो, तो आप वो चीज़ जो है डिस्पेंस करें काइंडली। अच्छा, उसके बाद आप सिरप कोफर्ब या पल्मोनाल या सिरुलिन जो भी आप प्रिस्क्राइब करते हैं तो वो मोस्टली टीडीएस या बीडी आप दिन में 3 दफ़ा आप ले सकते हैं, 2 टीस्पून 2 बड़े चम्मच। इसके बाद टैबलेट फेक्सिट या फिक्सो 120 मिलीग्राम फिक्सोफेनाडिन लोराटिडिन आप ये प्रिस्क्राइब करें मोस्टली, जो कि एक एंटीबायोटिक हो गया, एक जो कि कफ वाला सिरप हो गया प्रोडक्टिव कफ का। थर्ड नंबर हमारे पास एंटी एलर्जिक फिक्सो या फिक्सोफेनाडिन, एंड फोर्थ वन इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग्स दिस मोन्टिगेट या माइटिका, जो कि साशे भी अवेलेबल है एंड टैबलेट्स भी आल्सो अवेलेबल इन मोन्टिलिका सोडियम, जो कि मोस्टली यहाँ पे एक और ब्रांड भी मैं लिखता हूँ जो कि मोस्टली बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है इन द कोविड-19 में, फ्री हिल, तो आप ये भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, जो कि ये आपके जो ब्रोंको कंस्ट्रक्शंस के बजाय ब्रोंको डायलेशंस करेंगे, तो उसके जो है मोस्टली ये होगा कि जो कंस्ट्रक्शंस के बजाय डायलेशन होगा तो जो कफ आते हैं तो वो मोस्टली जो है कम आएंगे और जो कि या उसके प्रोडक्शन स्पूटम्स होती है तो वो भी बाहर एक्सपेल आउट होगी विद एक्सपेक्टोरेंट्स का सिरप। तो ये चीज़ें 4 चीज़ें आप प्रिस्क्राइब करें। फर्स्ट वन आप एंटीबायोटिक्स, ये उसके बाद सिरप पल्मोनाल सिरुलिन कोफर्ब एज वेल,
एंड थर्ड वन इज़ फिक्सोफेनाडीन, जो कि मोस्टली अवेलेबल है, जो भी आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। फिक्सोफेनाडीन एंड सॉरी यहाँ पे मैंने ये लोरेटाडीन लिखा है। फिक्सोफेनाडीन एक ये प्रिस्क्राइब करें, टैबलेट मोटिगेट माइटिका फ्री हेल साशे या टैबलेट्स आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। सो इट इज ऑल अबाउट द प्रोडक्ट ऑफ कफ विद पोस्ट नेजल ड्रिप। एंड इसके बाद भी हम अगेन फीवर विद चिल एंड रिगोर्स, जो कि सिम्टम्स ऑफ मलेरिया उसमें पाई जाती है, तो हम वो भी डिस्कस करेंगे। तो काइंडली वो वीडियो पे आप देख लें। एंड इन बिटवीन दीज 4 वीडियोस, जो कि हमने इससे 2 पहले बनाए थे और ये, तो आप उसमें काफ़ी डिफरेंस आपको नज़र आएगा कि कफ भी होता है और कुछ पोजन नोजल ड्रिप, कुछ के साथ शोर थ्रोट, कुछ के साथ और ये चीज़ होती है। तो आप ये काइंडली सारी वीडियोस देखें और मुझे बताएं अगर आपको कोई क्वेश्चंस है तो काइंडली आस्क ऑन इन द कमेंट्स में आप बताएं, तो मैं इंशाल्लाह उसको जवाब ज़रूर दूँगा। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।